स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा हिना गुलशन व मोहम्मद अफजल। जी हिना गुलशन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाइए। शाबाश। आपका भी पहला टेस्ट है और होमरो है। एक सवाल मैंने आपसे पूछना है, आप मुझे बताएंगे ये नीले रंग की जो पट्टी नजर आ रही है सबसे नीचे, इसे क्या कहा है? टास्क बार। देख ले। नहीं, टास्क बार या सिस्टम ट्रे या ट्रे सिस्टम, क्या इस पूरी पट्टी को क्या कहा है? टास्क बार। शाबाशी, आप कंफ्यूज नहीं हुई, इसको टास्क बार ही कहा जाता है बेटा। आधे जी, वेरी गुड, शाबाश। इसका मतलब है आप लाइक बची हैं। चलें जी, आप बिल्कुल रिलैक्स होकर इस बोर्ड को कंप्लीट कर दें। ये होमरो ही है आपके साथ। यस और छुपो नहीं यहाँ पे। थर्टी फाइव आपका स्कोर बना है जी। पहले इसे नोट कर लेते हैं। 35 स्कोर है। 95.9 एक्वलेंसी है। 12 मिस्टेक्स हो गई हैं और 1 मिनट 36 सेकंड में आपने बोल दिया। ठीक है बेटा, शाबाश। स्कोर लेकिन आपका 15 होना है, 40 से कम, 30 से ऊपर। हम यहाँ भी फाइनल करेंगे और इससे पहले भी 15 ही है। मुझे उम्मीद थी कि शायद इस दफ़ा 20 या 25 हो, लेकिन चलिए, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, थैंक यू।